हे लवली पीपल, दिस इज शॉन किसान एंड वेलकम अगेन टू द चैनल। जैसा कि आप देख सकते हैं, आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जूम के न्यू जो H1 माइक है, हैंडी रिकॉर्डर है उसका। एक्चुअल में इसका एक प्रीवियस वर्जन में था जूम H1 जो कि काफ़ी सक्सेसफुल रहा था और ये इसका सक्सीडर है। तो हम इस वीडियो में इसका अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। लेकिन अनबॉक्सिंग को शुरू करने से पहले हम देख लेते हैं उसके ऊपर बॉक्स के ऊपर क्या क्या चीज़ आपको मेंशन देखने को मिल जाती है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ये माइक है या हैंडी रिकॉर्डर है, इसमें आपको जूम का है। बस इसमें आपको जो प्रीवियस मॉडल था उसमें H1 था और यहाँ पे H1 न्यू मतलब H1N करके देखने को मिल जाता है। वहीं अगर बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि मेंशन है, ये एक प्रोफेशनल स्टूडियो रिकॉर्डिंग डिवाइस है जिससे कि आप फिल्म मेकिंग, ब्रॉडकास्ट, म्यूजिक एंड और भी इस तरह की चीज़ों के लिए रिकॉर्ड कर सकते हैं, मतलब इसमें यूज कर सकते हैं। इस तरह की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको कुछ इंटरफेस यूज़ कर दिया गया है बॉक्स का कि आपको जिसका जो डायमेंशन है, मतलब कि जिसका जो बटन्स वगैरह दिया गया है वो किस तरीके से दिया गया है। तो हम देख लेते हैं फिजिकल ओवरव्यू में जब हम इसको बॉक्स को ओपन करते हैं। यहाँ पे इसके जो स्पेक्स है इसके बारे में दिया गया है, देखिए कहाँ से इंपोर्टेड वगैरह है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो ये बेसिकली ऊपर नीचे देखने को मिल जाता है। यहाँ पे सीरियल नंबर और इस साइड में आपको इसके साथ कुछ बंडल सॉफ्टवेयर भी देखने को मिल जाता है। बेसिकली उसका इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो ये हो गई बॉक्स के ऊपर की बात। तो हम क्विकली इसको बॉक्स से अपने प्रोडक्ट को निकाल लेते हैं। यहाँ पे किसी भी तरह का सील मुझे देखने को नहीं मिला है, तो क्विकली मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको निकाल लेते हैं। या बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स आपको देखने को मिल जाती है और यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस तरीके से यहाँ पे कुछ मैनुअल्स वगैरह है, कुछ यूजर गाइड वगैरह दिया गया है जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसका क्विक गाइड जिसके थ्रू आप रीड करके और इंटरफेस कैसे इसका यूज करना है, वारंटी इन्फॉर्मेशन वगैरह जो बेसिकली स्टफ होता है किसी भी चीज़ में। उसके बाद जो सॉफ्टवेयर का मैंने बताया कि बंडल किया गया उसका सीरियल की वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आप इसे देख सकते हैं। हम इसे साइड में कर लेते हैं चूँकि ये हमारे किसी काम का है नहीं फिलहाल, तो इसे हम साइड कर लेते हैं और देख लेते हैं बॉक्स में क्या क्या चीज़ आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको बैटरी भी देखने को मिल जाती है जो कि एक छोटी सी 2AAA साइज़ की बैटरी है जिसको आपको यूज़ करना पड़ेगा। हालांकि ये जो बैटरी दी गई है ये रिचार्जेबल नहीं है, आप इसमें रिचार्जेबल बैटरी भी लगा सकते हैं। इवन आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं अपने USB पावर के सोर्स से भी, आप इसे पावर दे सकते हैं। तो ये होगी बैटरी। हम बैटरी को रैपर से हटा लेते हैं चूँकि इसको इंसर्ट करना पड़ेगा। या चलो बैटरी को निकाल लेते हैं। उसके बाद जो आपको देखने को मिलता है यहाँ पे एक छोटा सा कवर में और आपको हमारा मेन यूनिट और भी देख लेते हैं कि और भी कुछ है क्या इसमें। नहीं तो और कुछ नहीं है, बस ये जो यूजर मैनुअल है वो बैटरी और आपको यहाँ पे एक हैंडी रिकॉर्डर जो है, जो हमारा मेन हैंडी रिकॉर्डर है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे हम बैटरी को इंसर्ट कर लेते हैं ताकि मैं ऑन करके आपको दिखा सकूँ। देखिए बैटरी को ऑन करने से पहले आप देख सकते हैं बैटरी यहाँ पे है, तो इसके मैं फिजिकल ओवरव्यू दे देता हूँ। तो यहाँ पे जो आपका प्रीवियस जो H1 माइक था उसमें आपको जो इंटरफेस था ऑलमोस्ट लुक जो ऑलमोस्ट सेम था, लेकिन यहाँ पे जो ये सेटिंग्स वगैरह दी गई है, लो कट, लिमिटर, ऑडियो लेवल वगैरह का ऑप्शन दिया गया वो यहाँ पे साइड में देखने को मिलता था, लेकिन यहाँ पे आपको ऊपर में देखने को मिल जाता था। और बेसिकली ये मेरी समझ से सही है क्योंकि आप जब यूज करते हैं तो आपको इस साइड से होल्ड करने में कभी कभी होता है कि आप पुश हो जाता है बटन, तो आपको रिकॉर्डिंग जो होता है सो बंद हो जाता है या उसमें कुछ ट्रबल आ जाता है। तो यहाँ पे जो इंटरफेस को चेंज किया है ये काफ़ी आपको जो एक्सपीरियंस है वो अच्छे तरीके से देगा। तो ये देख सकते हैं आप ऊपर में ये सारे बटन्स जो कीपैड दिए गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑडियो, उसके बाद लो कट का, उसके बाद लिमिटर, ऑडियो लेवल और यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग का बटन जो कि 1 क्लिक रिकॉर्डिंग है, उसके बाद यहाँ पे स्टॉप, उसके बाद जो रिकॉर्डिंग प्ले है उसके लिए और जो साउंड वगैरह है जो उसको नेक्स्ट और प्रीवियस के लिए। यहाँ पे आपको ऑटो लेवल का भी ऑप्शन दिया गया है, लेकिन यहाँ पे हम मैनुअली भी ऑटो लेवल को एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे दो आपको ऊपर की बात करें तो 2 स्टूडियो स्पीकर दिया गया है जिसमें आप दो देख सकते हैं, एक लेफ्ट साइड में और राइट साइड में 2 तरह के एंगल में दे सकते हैं ताकि जो क्वालिटी है वो आपको इंप्रूवमेंट के साथ मतलब अच्छी क्वालिटी मिल सके। इस साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको लाइन इन का ऑप्शन दिया गया है, मतलब कि आप इसमें माइक भी इंसर्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आपको SD कार्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप इसमें 32 GB तक के SD कार्ड यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो पोर्ट दिया गया है ये आपको माइक्रो USB 2.0 दिया गया है और इससे पहले जो H1 था उसमें जो पोर्ट दिया गया था वो काफ़ी पुराना हो चुका था। जो इससे पहले वाला पोर्ट आता था वो आपको देखने को मिलता था। यहाँ पे ऑन ऑफ बटन दिया गया है और यहाँ पे कुछ शायद फाइल को डिलीट करने के लिए। अगर इस साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको लाइन आउट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब कि आप इसमें हेडफोन वगैरह लगा के सुन सकते हैं डायरेक्ट ऑडियो का अगर कुछ रिकॉर्ड हो रहा है तो। और यहाँ पे आपको वॉल्यूम अप डाउन का की दिया गया है। बैक की अगर बात करें तो पहले ही मैं दिखा चुका हूँ आपको कि यहाँ बैटरी दिया गया है जो 2AAA साइज की 2 बैटरी इसमें लगती है।
ये जो बैटरी आपको दी गई है ये रिचार्जेबल नहीं है, लेकिन आप इसमें रिचार्जेबल बैटरी लगा सकते हैं। और यहाँ पे आप अगर स्टैंड पे ट्राइपॉड पे माउंट करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे आपको नॉब देखने को मिल जाता है। तो ये हो गई इसकी फिजिकल ओवरव्यू। हम क्विकली इससे कर लेते हैं ऑन। तो इसको ऑन करने के लिए आपको जैसा कि यहाँ पे इंटरफेस में दिया गया है, इसको स्लाइड करके तो हमको होल्ड करना पड़ेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा जो हैंडी रिकॉर्डर है वो ऑन हो चुका है। और यहाँ पे आपको टाइम वगैरह रीसेट करने के लिए ऑप्शन आ रहा है, मांगा जा रहा है कि अगर चाहे तो आप टाइम वगैरह सेट कर सकते हैं। और टाइम वगैरह सेट करने के लिए आपको ये सारे जो बटन्स है उसको यूज करने पड़ेंगे। तो चलो मैं डेट सेट कर लेता हूँ आज की। तो आज हो गया 17th। ओके, उसके बाद मंथ हो गया आपको 8 और ईयर हो गया 2K18। चलो ये हो गया। अब हम टाइम सेट कर लेते हैं। तो टाइम अभी हो रहा है आपको 7:23, मतलब 19:23। तो इसे भी हम कर लेते हैं सेट। हालांकि आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन कैसे होता है चूँकि इंटरफेस इसका थोड़ा सा टच स्क्रीन नहीं है तो लोगों को समझ में नहीं आता, इसलिए मैंने सोचा चलो मैं करके दिखा देता हूँ। और डन करने के लिए यहाँ पे आपको इसको पुश करना पड़ेगा। तो ये हमारा आ चुका है यहाँ पर, जैसा कि आप देख सकते हैं नो SD कार्ड का ऑप्शन दिखा रहा है। तो मैं पहले SD कार्ड इंसर्ट कर लेता हूँ, चूँकि SD कार्ड अगर आप नहीं यूज़ करते हैं तो इसमें जो क्वालिटी है मतलब रिकॉर्डिंग जो है वो नहीं हो पाएगी। तो हम पहले SD कार्ड को इंसर्ट कर लेते हैं। इसको ओपन करते हैं इसके नॉब को और यहाँ पे SD कार्ड को इंसर्ट कर लेते हैं। चलो SD कार्ड हमारा इंसर्ट हो गया। यहाँ पे स्कैन कर रहा है SD कार्ड को। और यहाँ पे जैसे देख सकते हैं जब तक SD कार्ड इंसर्ट नहीं था यहाँ पे टाइमिंग जो बता रहा था वो ब्लैंक था, लेकिन जैसे ही मैंने SD कार्ड को इंसर्ट किया यहाँ पे टाइम आ गया 28 आवर्स 15 मिनट एंड 34 सेकेंड का ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन की अगर बात करें तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं MP3 320K के साथ। उसके बाद 40 और वेब में आपको 44.166 बीट के साथ। उसके बाद यहाँ पे 48K में या सभी ऑप्शन दिए गए 24 बीट, उसके 48K बीट 128K, मतलब ये सब हो गया MP3 में। और वेब में दो आप सबसे अगर हायर बात करें तो यहाँ पे आपको जो MP3 में देखने को मिलता है वो आपको मिलता है 320K पे। और अगर हम बात करें इसका वेब में फॉर्मेट में तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, मैं आपको रिपीट करके दिखाता हूँ फिर से, 96K करके था, या सॉरी क्लिक हो जा रहा है क्विकली, या 96 में 24 बीट पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये इंटरफेस दो मतलब दिया गया है। इसमें आपको इस तरीके का जो ऑडियो रिकॉर्डिंग प्रीसेट्स है आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको लो कट का ऑप्शन दिया गया है। अगर नॉइज कंडीशन वगैरह रिकॉर्ड करते हैं तो आप लो कट का यूज़ कर सकते हैं। वहाँ का लिमिटर का भी ऑप्शन दिया गया है, जिसमें आप अपने वॉइस को लिमिट में कर सकते हैं कि अगर आप हाई क्वालिटी हाई साउंड में बोलते हैं तो वहाँ पर लिमिट लगा देगा। और ऑटो लेवल का भी ऑन कर सकते हैं यहाँ से। तो इससे क्या होगा कि जो माइक का जो ऑटो लेवल है वो कनेक्ट हो जाएगा यहाँ से मैनुअली। हालांकि ये मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप खुद से सेट करके और खुद से हेडफोन लगा के सुन के और फिर से करें तो आपके लिए बेहतर होगा। तो ये बेसिकली हो गई इसकी इंटरफेस, आपको जो इसमें देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप साउंड को वगैरह को अप एंड डाउन कर सकते हैं। तो ये बस था एक अनबॉक्सिंग वीडियो जिससे मैंने बता दिया आपको। और इसके बाद मैं इसका जो कुछ दिन यूज कर लेता हूँ तो इसका एक इन डेप्थ रिव्यू मैं बनाऊंगा और फिर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और मैं बताऊंगा कि जो इसकी जो परफॉर्मेंस है वो कैसी, इसके बाद मैं कंपेयर भी करूंगा इसको आपको जूम के H1 जो माइक है स्टूडियो रिकॉर्डर है उससे। तो मुझे उम्मीद है कि आपकी जो भी क्वेरी रही होगी इसके अनबॉक्सिंग से रिलेटेड या इसके जो क्या बॉक्स में देखने को मिलता है या कुछ भी ब्रीफ में जो क्वेरी रही होगी मैंने उसे इस वीडियो में कंसिडर कर लिया। लेकिन फिर भी अगर कोई क्वेरी रह जाती है आपके जूम H1 न्यू के रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब डेफिनेटली आपको दे दूंगा। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। और मैं आपको एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा इस तरह के रिव्यू और टेक्नोलॉजिकल वीडियो लेके आते रहता हूँ। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लिप में। बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू।